अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज मेरे पास अवेलेबल है सैमसंग गैलेक्सी फोल्ड 4 5G वाला 12 GB 256 GB डुअल सिम वाला अप्रूव्ड फ़ोन, रीसेट अपडेट वाला फिज़िकल डुअल सिम है ये। और कंडीशन 10/10 है, वाटर पैक फ़ोन है जिसकी प्राइस सिर्फ 2 लाख रुपया। अवेलेबल एट सिटी सेल ट्रेड सेंटर गुजरांवाला।